रसगुल्ले का स्वाद सबसे ज्यादा कब आता है? जब कड़वे नीम खाया हो तब। नहीं तो रसगुल्ला है यार, नीम के बाद रसगुल्ला है यार। दीपक और दिए जब जलते हैं, इसका सबसे ज्यादा वैल्यू कब होता है? जब अंधेरा होता है। उजाले में दिली जलाए तो ये दिए दिए है, अंधेरे में दिए है। वी वैल्यू समथिंग द मोस्ट in times of despair and distress.